दोस्तों, अगर आपको सर्दी जुकाम बना रहता है, आप मेडिकल स्टोर से दवाई लेकर आते हो, खाते हो, उसके बाद फिर से गायब हो जाता है और फिर सर्दी जुकाम आ जाता है, तो इसका एक सिंपल सा सॉल्यूशन आपको देने वाला हूं। कोई भी इंसान अगर इसको रात में कर ले, सर्दी जुकाम कितना ही खतरनाक हो, वो जड़ से खत्म हो जाता है। करना क्या है, जो प्याज होती है, प्याज को आपको काट लेना है। जो टुकड़े होते हैं गोल गोल हिस्से, उनको अपने पैर का जो तलवा होता है वहां पर रखकर किसी पट्टी से बांध लेना और उसके बाद सॉक्स पहन लेना और ऐसा पहनकर रात में सो जाना। सुबह आप उठोगे, कितने ही सर्दी जुकाम बुखार हो, हर चीज का निवारण हो जाएगा। ये वीडियो सबको भेज दो, जिससे जब भी उनको सर्दी जुकाम बुखार से परेशानी हो, ये